अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फ्लेवर्स विद आमना रिजवान। आज हम बनाएंगे पास्ता। ये मैं बना रही हूँ वाइट सॉस पास्ता। बहुत इजी है ये, और रेस्टोरेंट्स में आप जाते हैं इसके लिए आप अच्छी खासी अमाउंट पे करते हैं, और हम घर में ये बहुत ही थोड़ी सी इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत ही क्विक ही हम लोग बना लेंगे। इसके लिए मैंने पास्ता बॉईल किया है। एक पैकेट ले लें आप, 400 टू 500 ग्राम्स आप इसके लिए पास्ता ले लें। उसको बॉईल कर लें, कोई भी शेप हो, कोई भी हो। मेरे पास ये शेप है इस टाइम पे, देख लें आप। ये डीप एल्बो होती है, रिजिड भी कहते हैं इसको। ओके, और मेरे पास है ऑलमोस्ट 250 ग्राम्स चिकन मैंने ले लिया है। क्यूब्स है, बोनलेस क्यूब्स हैं इसके, ठीक है। बाकी इसके लिए मेरे पास गार्लिक है, चॉप किया हुआ फ्रेश गार्लिक यूज़ कर रही हूँ मैं। प्लेन फ्लावर एंड मेरे पास चीज़ है, मेरे पास मोज़रेला है श्रेडेड। आप चाहें तो मोज़रेला चेडर दोनों मिक्स ले लें, चीज़ स्लाइसेस ले लें, ब्लॉक्स होते हैं, या ये आपके पास अगर पक चीज़ की आते हैं ट्रायंगल्स या स्क्वायर्स, जो भी आपके पास अवेलेबल है, कोई भी इसमें सिर्फ एंड पे हमें चाहिए होगी, ठीक है। मिल्क मैंने लिया है ऑलमोस्ट 1 कप है। इससे अकॉर्डिंगली जिस तरह का मुझे इसका कंसिस्टेंसी चाहिए उस हिसाब से ये जाएगा, ठीक है। ब्लैक पेपर, थोड़ा सा चाट मसाला है, और रेड चिली क्रश्ड है। सिर्फ इतने से सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं। ऑयल है और बटर इसमें यूज़ होगा, बट वो मैं हम एंड पे डालेंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे बटर और चीज़, इनसे सिर्फ फ्लेवर इन्हेंस करना होता है। स्टार्ट में हम इनको नहीं डालते, हम इनको एंड पे डालेंगे, तो इससे अरोमा और फ्लेवर जो है वो बहुत अच्छा निकल के आएगा। तो अब स्टार्ट करते हैं कुकिंग। जी, मैं ये पैन चूल्हे पे मैंने अपना रख दिया है। डीप पैन है मेरा, इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ। 4 to 5 टेबल स्पून वुड बी इनफ। सबसे पहले मैंने इसमें गार्लिक चॉप सौते करना है। ये देखिए, ज़्यादा मैंने इसको कलर नहीं देना, सिर्फ हल्का सा इसको जब थोड़ा सा गोल्डन में जाएगा ये, तो मैंने इसको चिकन इसमें ऐड करना है। साथ में फिर चिकन को मैरिनेशन ऑलरेडी भी करके रख सकते हैं, और डायरेक्ट उसको कुकिंग में भी जो है डाल सकते हैं अपने सॉसेज। हम थोड़ा सा सोया सॉस डालेंगे, सिरका डालेंगे, थोड़ी सी चिली सॉस, और बाकी सीजनिंग सॉल्ट, ब्लैक पेपर, क्रश चिली क्यूब्स किए हैं मैंने। एक्चुअली अल्फ्रेडो में कभी भी वाइट सॉस के साथ जाता है, तो इसमें मोस्टली जो है वो वेजिटेबल्स नहीं डलती। अगर चाहें तो इसके अंदर सिर्फ मशरूम्स जाते हैं, वो भी प्रेफरेंस होती है, बट मैं इस टाइम सिर्फ इसको बेसिक जो है वो चिकन के साथ और वाइट सॉस के साथ बना रही हूँ। कोई भी वेजिटेबल्स मैं ऐड नहीं कर रही, क्योंकि मेरा ज़्यादा प्रेफरेंस होती है कि बच्चों के लिए हम बनाएं, तो बच्चे जो हैं वो वैसे भी इतनी को ख़ास वेजिटेबल्स प्रेफर नहीं करते। अदरवाइज बेल पेपर्स या कैरेट्स, जो भी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आता है वो आप ऐड तो कर सकते हैं। तो इस समय इसमें चिली सॉस डाल रही हूँ 1.5 टेबल स्पून, 2 टेबल स्पून सोया सॉस, 2 टेबल स्पून विनेगर। ये सारी मैरिनेशन विद ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट, और साथ में इसमें हम डालेंगे चिकन पाउडर 1 टीस्पून। इसके साथ आप इसको मैरिनेट करके भी कुक कर सकते हैं, और इस टाइम पे जैसे मैं कर रही हूँ इस तरह से भी इसको कुक कर सकते हैं। चिकन ऑलमोस्ट पानी इसका खुश्क हो गया। आप देखेंगे कि ये इतना टेंडर बनेगा, इस तरह से जूसी और टेंडर दोनों। ये सिचुएशन जो है ना, बिल्कुल च्यूई सा नहीं होगा, इट बी वेरी सॉफ्ट। क्रश रेड चिली मैं ज़्यादा नहीं डाल रही, वैसे इसमें 1 टीस्पून से 1.5 टीस्पून तक चली जाती है ना। जी, ये देखिए चिकन पानी इसका खुश्क हो गया। अच्छा, अब इसमें एक्चुअली तो ये हो सकता है कि आप इसको निकाल लें और अगेन आप इसमें ऑयल डालें, गार्लिक सौते करें, फिर आप वाइट सॉस बनाएं, बट मैंने आपको बिल्कुल इजी 1 गो में बनाना है, ना तो हमने इतने बर्तन गंदे करने हैं। सो राइट नाउ इसी स्टेज पे मैं इसमें ये प्लेन फ्लावर 2 टीस्पून, 2.5 टीस्पून ऑलमोस्ट ऐड कर रही हूँ। ये देखिए कुक किया मैंने इसको।
देख रहे हैं आप इसकी सिचुएशन। अब मैंने इसमें मिल्क ऐड करते हुए इसको कुक करना है। ये देखें, मिल्क ऐड करना है, जस्ट कीप ऑन स्टिरिंग इट। कुछ भी नहीं होगा, लम्स ये वो कुछ भी नहीं होगा। आप जैसे इसको कुक करते जाएं। कोशिश करें कि मिल्क आपका जो है वो बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो। रूम टेम्परेचर पे मिल्क होगा तो ये इसमें कोई भी लम्स नहीं आएंगे, बिल्कुल इजीली इसके साथ देखिए सैम्पल हो जाएगा। थोड़ा सा मैंने इसे कुक करना है, जस्ट 1 to 2 मिनट्स, एंड देन इसके अंदर मैंने बॉइल्ड अपना पास्ता डाल देना। ओके, ये देखिए कैसी इसकी कंसिस्टेंसी आपके सामने है इस टाइम पे। इसमें मैं पास्ता ऐड करेंगे और इसी स्टेज पे आप इसमें जो भी, अगर आपके पास कैन के मशरूम्स हैं वो हों आपके पास, वो ऐड कर सकते हैं। ऑलिव्स, जो भी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। साथ में नेक्स्ट मैं आपको इंशाल्लाह जो है वो अल्फ्रेडो पास्ता बनाना सिखाऊंगी विद ग्रिल्ड चिकन। इसमें हम चिकन को अलग से ग्रिल करेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त उसका भी अरोमा और टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होता है उसका। ये देखिए मिक्स हो गया है। अब मैंने इसमें ऐड करनी है चीज़ एंड बटर। ये मैं इसमें चेडर का एक स्लाइस डाल रही हूँ, चाहे तो आप ज़्यादा चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं। एक चीज़ स्लाइस मैंने चेडर का डाला है और ऑलमोस्ट 1 कप मेरे पास ये थी मोज़रेला ब्रेडेड, ये डाल दिए। ठीक है, अब मैं इसको थोड़ी देर ढक दूँगी ताकि ये ज़रा से मेल्ट हो जाए, फिर मैं इसे मिक्स करूँगी। ये मैंने स्टेज पे अभी इसमें बटर ऐड किया है थोड़ा सा, और इसके साथ ही इसके अंदर आप इसी स्टेज पे ना, जब इसका हम फ्लेम ऑफ करेंगे तो फिर हम इसके अंदर क्रीम डाल सकते हैं। अंदर कोई भी टेट्रा पैक क्रीम आपके पास जो भी होगी वो आप इस स्टेज पे इसमें डाल देंगे जब आप फ्लेम ऑफ करेंगे। ये देखिए ये चीज़ हमारी मेल्ट हो रही है, इसके आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो है इसका ये होता है कि इसको आप फ्रेश गरम गरम बस आप इसको जो है वो खा लें। तो ठंडी हो जाती है तो फिर चीज़ के ना फ्लेवर थोड़ा सा बैठ जाता है, इतना उसका अच्छा फ्लेवर नहीं आता। सी, यू कैन सी दिस, सो यम्मी। ये मैंने आपके सामने एक ही गो में विद चिकन एंड इसी एक ही मैंने पैन यूज़ किया, इसी में मैंने इसको चिकन को भी बनाया है इसके अंदर, और उसी में ही मैंने वाइट सॉस भी बनाई है। कोई भी लम्स नहीं आए, कुछ भी इशू नहीं हुआ। एक ही पैन में विद इन 5 मिनट्स ये हमारा पास्ता जस्ट कम्प्लीटली रेडी टू ईट। ये मैंने अब इसका फ्लेम ऑफ कर देना कम्प्लीटली। मैं इसको मिक्सिंग हो गई, अब बस इसमें मैंने क्रीम ऊपर से ऐड करके सिर्फ इसको सर्व करना है। वो भी जस्ट ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है। क्रीम बटर ये कुछ लोग अवॉइड करते हैं बिकॉज ऑफ द एक्स्ट्रा कैलोरीज एंड ऑल, तो कुछ भी ज़रूरी नहीं है इसके लिए। अब इसको आप यहाँ पे रेड सॉस के साथ, केचप के साथ, एज़ यू लाइक यू कैन सर्व इट। ये देखें मैं इसमें इसको सर्व करने लगी हूँ, तो आप देख लें कि मैंने सिर्फ इसमें ऑलमोस्ट 1 कप से शायद थोड़ी कम ही थी मोज़रेला, और एक स्लाइस मैंने इसमें सिर्फ चेडर का डाला है। नाउ यू कैन सी चीज़ी लेयर्स, सो टेम्पटिंग। नाउ वी गोना ईट इट।